हे गाइस, गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज दोबारा से मैं वॉक के लिए जा रहा हूँ एंड आज है सैटरडे और आज मुझे जाना है फॉर टाइपिंग टेस्ट। ओके, मैं एक कंपनी में सिलेक्टेड हूँ और कांट रिवील क्या है क्या नहीं, वो सब मैं बाद में बताऊँगा। अभी मैं हाँ, तो वो सब छोड़ो, आप बस ये सुनो कि आज मैं जा रहा हूँ टेस्ट के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए। एंड मेरे सेकंड राउंड इंटरव्यू हो चुके हैं। लेट्स सी व्हाट हैपन, व्हाट विल हैपन। हाँ, जैसा भी होता है मैं बताऊँगा, ठीक है आपको। चलो बस आज के लिए इतने, बाय।